वेलकम टू आरएमसी पटना। आरएमसी पटना में आपका स्वागत है। जैसा कि 29 अक्टूबर 2020 ईस्वी को एसएससी ने एक अपडेट किया है टाइपिंग से रिलेटेड। एसएससी जो है पहली बार ऑन स्क्रीन टाइपिंग टेस्ट लेने वाली है, तो इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे ये डिक्लेयर भी कर दिया गया है। आप कैंडिडेट कॉर्नर वाले मेनू पे क्लिक करेंगे, इसके बाद सबसे नीचे आएंगे, यहाँ पे लिखिए कंबाइंड हायर सेकेंडरी 10+2 लेवल एग्जामिनेशन 2018 कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल एग्जामिनेशन 2018 टाइपिंग टेस्ट। तो आप इसका हिंदी या इंग्लिश में क्लिक करके इसका वीडियो के लिंक पे जाके आप इसका डेमो देख सकते हैं। जैसा कि यहाँ पे पेज ओपन हो रहा है, यहाँ पे पेज ओपन हो रहा है, कुछ टाइम लग रहा है। यह वीडियो डिजिटल असेसमेंट टाइपिंग टेस्ट की प्रक्रिया पर प्रकाश डालता। तो आप लोग इस वीडियो के लिंक पे क्लिक करके देख सकते हैं। तो आप लोगों को अब ऑन स्क्रीन भी टाइपिंग प्रैक्टिस करने की जरूरत होगी, तो इसका मैं क्विक लिंक आपको प्रोवाइड करवाऊंगा अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जहां से आप क्विक लिंक पे क्लिक करके सेम एज इट इज जैसा एग्जाम में टेस्ट होगा उस प्रकार का आप खुद से टेस्ट दे सकते हैं, आप उसको समझ सकते हैं। तो चलिए मैं उससे संबंधित कुछ बातों को आपको बताता हूं। जब आप लोग एसएससी सीएचएसएल या सीजीएल का टाइपिंग टेस्ट देने जाएंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज ओपन रहेगा, जहां पे ऑलरेडी आपका रोल नंबर पहले से फिलअप किया हुआ रहेगा। और जहां तक मुझे पता है तो यहाँ पे पासवर्ड आपका डेट ऑफ बर्थ होगा। जैसे मान लिया जाए किसी का डेट ऑफ बर्थ 1 जनवरी 2000 ईस्वी है, तो उसका डेट ऑफ बर्थ के रूप में पासवर्ड डलाएगा 01011200, यानी कि डेट ऑफ बर्थ के बीच ना ही कोई हैफन होगा ना ही कोई डैश होगा। ये पासवर्ड उन लोगों को दिया जाएगा। इसमें कुछ चेंजिंग हो सकती है, लेकिन मुझे जहां तक पता है तो ऐसा ही रहेगा। इसके बाद सिंपली आप लोगों को साइन इन पे क्लिक करना है। जैसे साइन इन पे क्लिक करेंगे आपके सामने एक पेज ओपन होगा, तो इसमें जो इंस्ट्रक्शन रहेंगे आप उसे केयरफुली पढ़ लेंगे। इंस्ट्रक्शन पढ़ने के बाद आप लोगों को यहाँ से नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आई हैव रीड अंडरस्टैंड, यानी कि कंफर्मेशन के लिए आपको यहाँ पे चेक ऑन करना है। इसके बाद आप यहाँ से आई एम रेडी टू बिगिन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही हम लोग इसको करेंगे तो हमारे सामने टाइपिंग का पेज ओपन हो गया है, और यहाँ पे एक टाइमर है जो कि 5 मिनट का डेमो ये शुरू हो चुका है। तो चलिए मैं इसे लाइव टाइप करके आप लोगों को दिखाता हूँ। चलिए आप लोगों को 4 मिनट का वीडियो लंबा ना हो तो मैं इसे पॉज कर देता हूँ, फिर उसके बाद मैं टाइप करते दिखाता हूँ आपको। चलिए जैसा कि आप लोग यहाँ देख रहे होंगे, अब 16 सेकंड बचा हो। चलिए मैं इसे पूरा करता हूँ। जैसा कि ये मेरा टाइपिंग कंप्लीट हो गया, तो अब आप लोगों को यहाँ कुछ ध्यान देना है। जैसे ही टाइपिंग कंप्लीट होगा तो यहाँ पे आप लोग ग्रॉस की स्ट्रोक काउंट पे ध्यान देंगे। जैसा कि यहाँ पे की स्ट्रोक 890 कैरेक्टर है, तो 890 कैरेक्टर को मैंने पहले 5 से डिवाइड किया तो ये वर्ड में कन्वर्ट हो गया, और मैं इसे 5 से भाग दे दूंगा क्योंकि मैंने इसे 5 मिनट में टाइप किया, तो हमारे इसमें स्पीड आ जाएंगे। तो यानी कि 35.6 की स्पीड मैंने यहाँ पे अचीव कर रखी है। तो आप इस तरह से एट ए टाइम अपनी टाइपिंग स्पीड भी चेक कर पाओगे अगर आप थोड़ी सी सावधानियों को ध्यान में रखेंगे। इसके बाद फिर यहाँ पे आपने नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे इसके फीडबैक से संबंधित फॉर्म ओपन हो जाएंगे। आप लोगों को अपने सुविधानुसार जो फीडबैक है यहाँ पे भर देंगे, फिर इसके बाद यहाँ पे सबमिट कर देंगे, फिर आपकी टेस्ट कंप्लीट हो जाएगी। तो इस तरह आप कहीं भी घर बैठे प्रैक्टिस कर सकते हैं। आप फिर एग्जिट एग्जाम कर देंगे तो आपकी टाइपिंग टेस्ट ओवर हो जाएगी।